नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पर। और अगर आप पहली बार मेरे इस चैनल पर आए हैं तो फॉलो बटन दबाकर मुझे सब्सक्राइब करें, क्योंकि ऐसी खबरें हम लाते रहते हैं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कोरोना के लक्षण के बारे में। जी हाँ, सिर्फ खांसी जुकाम नहीं है कोरोना के लक्षण। इन 6 तरह से करें पहचान। कोल्ड एंड कफ। कोरोना वायरस फैलने के साथ ही कई लोग की तरह तरह की भ्रांतियों के शिकार हो रहे हैं। सामान्य खांसी जुकाम और बुखार वाले मरीजों का अस्पतालों में तांता लगा हुआ है। लोगों को डर है कि कहीं वे कोरोना तो नहीं हो गया है। ऐसी स्थिति में बचने के लिए कोरोना के संक्रमण और सामान्य खांसी जुकाम बुखार में अंतर समझना बेहद ज़रूरी है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ ऑफ सेंटर फॉर डिजीज़ कंट्रोल एंड प्रिवेंशन अमेरिका द्वारा संबंध में शुक्रवार को जानकारी जारी की गई है। इसके जरिए आम व्यक्ति यह जान सकता है कि इसमें दिखाई दे रहे लक्षण कोरोना वायरस संक्रमण के हैं या सामान्य खांसी जुकाम बुखार और एलर्जी के हैं। इन 6 तरीकों से खुद को जांचें। पहला, कोरोना वायरस के लक्षण विशेष रूप से तेज बुखार और सांस लेने में तकलीफ बढ़ने को माना जाता है, सर्दी जुकाम को नहीं। दूसरा, आपको बुखार है या नहीं, इसका उत्तर हाँ या नहीं में देकर आप कोरोना वायरस का पता लगा सकते हैं। तीसरा, यदि आपको बुखार है तो क्या आपको सांस की तकलीफ भी है? यदि हाँ, तो आपको कोरोना वायरस हो सकता है। चौथा, वायरस के अन्य लक्षणों में खांसी, कमजोरी आदि शामिल हैं। ये भी फ्लू के लक्षण हैं। हालांकि इसमें लोग विशेषज्ञ की राय लेने के लिए भी डर रहे हैं, क्योंकि उन्हें डर है कि उनको कोरोना वायरस तो नहीं। पांचवा, संक्रमण के लक्षण दिखाई दे तो 14 दिन के अंदर मरीज को सांस में दिक्कत होना शुरू हो जाती है। 6, जिन्हें लगता है कि वे इन लक्षणों से गुजर रहे हैं, उन्हें चिकित्सा परामर्श लेना बहुत ज़रूरी है। अलग से जांच करवाना बेहद ज़रूरी है। यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया के क्लिनिक में प्रोफेसर ने बताया है कि मुझे लगता है कि कोरोना वायरस के संक्रमण को एल्यूजिमा H1N1, स्वाइन फ्लू या कुछ अन्य श्वास रोगों के अलग रखना संभव है, इसलिए पूरी जांच करना बेहद ज़रूरी है। दोस्तों, यदि आपको ये खबर पसंद आई है तो आप इस खबर को लाइक करें, शेयर करें, और यदि आप ऐसी खबर और सुनना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।